नमस्कार दोस्तों, आपका बैंकिंग न्यूज़ पे स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा, सीआरपीएफ एचसीएम रिज़ल्ट 2023 के बात बता रहा हूँ। एकदम सटीक, एकदम सही न्यूज़ दे रहा हूँ। आज 8 तारीख हो गए हैं, 8 तारीख हो गई है। आपको 13 तारीख को रिज़ल्ट आएगा। आप साइट पे जाके चेक कर सकते हैं। 13 तारीख का फाइनल रिज़ल्ट बता रहे हैं, तो 13 तारीख को रिज़ल्ट 101% आएगा। आप औरों के वहम में मत पड़े। 13 तारीख को आपका टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट आ जाएगा। ठीक है, 13 तारीख का फाइनल उसका टाइपिंग का रिज़ल्ट आ जाएगा और कुछ समय में ही आपका फाइनल रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट क्या है? सबसे इम्पोर्टेंट है टाइपिंग, क्योंकि जिसके 44 नंबर भी है वो भी फाइनल में बैठेगा। हो सकता है उसका भी सिलेक्शन हो जाए अगर टाइपिंग, क्योंकि टाइपिंग में जिनके 70 नंबर हैं वो भी क्लियर नहीं कर पाते। तो वो एक बार पिछली बार 44 नंबर 2019 में 44 नंबर गई थी। तो इसलिए दोस्तों, आपके पास बहुत अच्छा मौका आप कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, हमारे चैनल के साथ बने रहिए। हमेशा एकदम सटीक न्यूज़ हमारे द्वारा आपको प्रदत्त की जाती है। धन्यवाद।